Hello everybody, welcome to iExamBee's Legal Bee. This is Amrita, your law faculty here at iExamBee. In this video today, I'm going to discuss with you all another new notification that is out, and it is about assistant law officer vacancies in the Bombay Municipal Corporation. Before we start with that discussion, don't forget to subscribe to Legal Bee and stay updated with all such kind of notification updates, content, strategic preparation content, क्वेश्चन सीरीज एंड वॉट नॉट दैट वी हैव एट लीगल बी. अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, डू सब्सक्राइब एंड चेक आउट ऑल द वीडियोज. इफ यू हैव एनी क्वेरीज, यू कैन ऑल्सो रीच आउट टू अस ऑन hello@iexambee.com. यू कैन कॉल ऑन 9200552428 एंड ऑल्सो विजिट आवर वेबसाइट www.iexambee.com फॉर ऑल द डिटेल्स ऑफ द कोर्सेज अवेलेबल. BMC recruitment, this is 2023 and the notification is out recently only. 53 posts are there for assistant law officer. In this there are two categories, scale 1 and scale 2. Dono hi mila ke there is a number of 53, that are the 53 vacancies are there. So we will be seeing that what are the details relating to it, and the notification is entirely in Marathi, so I will be decoding that for you in English as well as in Hindi. Don't worry about it. And Marathi jinko aati hai unke liye acha hai, and actually rather Marathi is a requisite qualification that is required for this particular vacancy also. Please be aware of that. Sahayak Kayda Adhikari vs Sahayak Kayda Adhikari Shreni 2. इसका क्या मतलब हुआ, क्लास 1 की पोस्ट है और क्लास 2 की पोस्ट है. सो इसके लिए आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन करना होगा एंड द लिंक आल्सो हैज बीन गिवन बाय देम. सो फॉर दीज टू पोस्ट द क्वालिफिकेशन इज नियर अबाउट सेम, ओनली देयर इज स्लाइट चेंज इन द एक्सपीरियंस क्राइटेरिया. एक्सपीरियंस क्राइटेरिया क्या चेंज होगा, सिर्फ एक साल का चेंज है, वो भी मैं आपको बता देती हूँ. एंड वॉट इज योर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, इट इज गोइंग टू बी LLB फ्रॉम अ रिकग्नाइज इंस्टीट्यूशन. एंड the post name is also same, just class 1 class 2. The age criteria is 38 years for open category. For castes there is some relaxation that has been provided, wo aap notification ke details mein check kar sakte hain. Salary is also good range they have given, 38600 se leke 151100 ke beech mein rahega monthly. And the last date for making application is 24th of August 2023. So hurry up, check out all the details, and if you are interested, then check it out and fill it as soon as possible. And the application fees is also nearly 1000 rupees for the open category. This is the link, and on this link you have to pay the, you have to register your application, online application. And as I told you, this has come on 25th July and the last date is 24th of August 2023. So what are the requisite qualifications that you need to understand first? LLB from recognized university, registration with the Bar Council, and for class 1 there should be 4 years have been passed after your registration. And if you are applying for the class 2 of this post only, that is Shreni 2 jaisa usme likha tha. सो उसके लिए आपका एक्सपीरियंस थ्री इयर्स का इनफ है. सो सिर्फ इतना ही डिफरेंस है, बाकी LLB की क्वालिफिकेशन है दोनों के लिए. मराठी लैंग्वेज आपने पास किया हुआ होना चाहिए आपके स्कूल में, या आपका जो भी एडुकेशन हुआ है वहाँ पे आपको मराठी सब्जेक्ट होना ज़रूरी है जो आपने पास किया है, एंड वो सब्जेक्ट 100 मार्क्स का होना ज़रूरी है. MSCIT की क्वालिफिकेशन आपके पास होनी चाहिए, दैट इज़ ऑल्सो नेसेसिटी ओवर योर, बिकॉज ऑल दीज डिपार्टमेंट्स रिक्वायर टेक्निकल नॉलेज, नो डाउट. एंड मराठी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज ये पोस्ट आप मराठी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप स्टेट लेवल की पोस्ट है और यहाँ पे आप जहाँ काम करने वाले हो इन दैट पर्टिकुलर ऑफिस, इट्स अ रिक्वायरमेंट. नाउ लुकिंग एट द एग्जाम पैटर्न, इन द एग्जाम पैटर्न दे हैव डिवाइडेड द पेपर इन टू 2 पार्ट्स, पार्ट ए एंड पार्ट बी. सो द फर्स्ट पार्ट दैट हैज बीन प्रोवाइडेड एज अ जनरल, जैसे हमारा फर्स्ट पेपर होता है जनरली सब पेपर्स में, सब एग्जाम्स में, इन दैट यू आर हैविंग लैंग्वेजेस, जनरल अवेयरनेस एंड रीजनिंग. सो मराठी लैंग्वेज 20 मार्क्स का है, अंग्रेजी दैट इज इंग्लिश 20 मार्क्स, एंड सामान्य ज्ञान दैट इज जनरल अवेयरनेस. इन दैट यू हैव टू गो थ्रू द नेशनल एज वेल एज इंटरनेशनल करेंट अफेयर्स. यू ऑल्सो हैव टू हैव द जनरल अवेयरनेस अबाउट द म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन एंड एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क रिलेटेड, वो जनरल अवेयरनेस भी आपका कंसिडर किया जाएगा, एंड उससे रिलेटेड भी आपके पेपर में क्वेश्चन होंगे.
एंड जनरल नॉलेज अबाउट मुंबई, बिकॉज वो स्पेसिफिकली सिर्फ बॉम्बे के लिए ही है म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन रिक्रूटमेंट जो है, सो उसके बारे में आपका नॉलेज होना चाहिए. सो 20 मार्क्स का आपका क्वेश्चन होगा, क्वेश्चंस होंगे फ्रॉम द जनरल अवेयरनेस एरिया. एंड द नेक्स्ट इज रीजनिंग, सो दैट इज ऑल्सो ऑफ 20 मार्क्स. रीजनिंग एवरीबडी नोज जनरल जैसे पेपर्स में होता है, लाइक दैट विल बी देयर इन दिस एग्जाम एज वेल. इन सेकेंड पार्ट, दैट इज पार्ट बी, यू विल बी हैविंग प्रोफेशनल नॉलेज सेक्शन, दैट इज गोइंग टू बी द लीगल नॉलेज. So we need to see what all acts have been covered. See, they are very specific about the acts that are there. Mumbai Mahanagar Palika Adhiniyam. Now this is Mumbai Mahanagar Palika Adhiniyam means what? This is actually talking about the Municipal Corporation of Mumbai Act basically. So this is the most important, I would say, because aapko us area mein kaam karna hai. So you should be aware about the provisions of this act. एंड नेक्स्ट इज महाराष्ट्र प्रादेशिक नियोजन व नगर रचना अधिनियम 1966. नाउ दिस इज रिलेटिंग टू द सिटी डेवलपमेंट प्लान रिलेटेड वॉट एवर आर देयर, द रीजनल, आई वुड से रीजनल टाउन प्लानिंग एक्ट 1966, महाराष्ट्र रीजनल टाउन प्लानिंग एक्ट 1966, यू हैव टू स्टडी फॉर दैट पर्पज. आफ्टर दैट यू हैव द सिटी डेवलपमेंट, मुंबई शहर विकास आराखड़ा, दैट इज मुंबई सिटी डेवलपमेंट प्लान. अब उससे रिलेटेड जो नोटिफिकेशंस, जीआर, जो लॉज होंगे वो आपको पढ़ने होंगे. अदर देन दैट यू हैव द लैंड रेवेन्यू कोड, महाराष्ट्र स्पेसिफिकली यू हैव टू स्टडी भू संपादन कायदा, लैंड लॉज आपका स्पेसिफिक एरिया रहेगा यहाँ पे. देन अदर देन दैट यू हैव ऑफकोर्स सीआरपीसी, सीपीसी, आईपीसी एंड भारतीय पुरावा, दैट इज इंडियन एविडेंस एक्ट. ये चारों तो आपको पढ़ने ही है, ये बेसिक हो गया. CPC, CRPC, Indian Evidence Act, IPC. And then you have RTI related. RTI Act, तो आजकल आपको अगर ऐसे departments में exam देना है तो उसमें कोई doubt ही नहीं है that RTI is a must. So you have to study RTI Act 2005 also. And the last one is न्यायालयीन कामकाज बाबतची माहिती. So इसमें आपको court से related जो basic कैसे work होता है उसके बारे में आपको जनरल आइडिया होना चाहिए. एंड जनरली जो लोगों का एक्सपीरियंस है प्रैक्टिस में, दैट इज प्रेफरेबल हियर. व्हाई? बिकॉज दे आर हैविंग बेसिक आइडिया अबाउट द कोर्ट प्रोसीजर्स, एंड दैट इज ऑल्सो मैंशनड इन द रिक्विजिट क्वालिफिकेशंस फॉर बोथ द पोस्ट. यू शुड हैव नॉलेज अबाउट द डिस्ट्रिक्ट एज वेल एज द हाई कोर्ट वर्किंग, दैट बेसिक यू शुड नो. सो दैट्स वाई दे हैव केप्ट दैट एक्सपीरियंस क्राइटेरिया ऑफ 3 and 4 years रिस्पेक्टिवली. Now for this exam, you have to qualify this examination. This is going to be of 120 minutes and total 200 marks are there. First part is having 80 marks and second part is having 120 marks. So total of 200 marks you have to give this paper. That is going to be a 120 minutes total, 200 questions in 120 minutes. And for qualifying this examination, you have to score at least 45% in this out of 200 basically. So इसमें आपको 45% marks at least आने चाहिए. So I hope I have solved many of your queries that were there in your mind. If still you have any queries, you can write to us. You can write in the comment section of the video also. And you can go on this link which I have shared in this PPT. इस link पे जाके आपको इस website पे सारे details मिल जाएंगे. And notification का PDF भी मैं यहाँ पे attach कर रही हूँ. So that can be very easy for you to go through. And if you all find any difficulty, do reach out to us and start your preparation. Prepare 50% faster with us at iExamB. Thank you, everybody.